आज की जो हमारी वीडियो है वो है स्क्वायर ऑफ नंबर, और वो भी उन नंबर्स का जो कि हमारे नंबर स्टार्ट होते हों 5 से। तो ऐसे नंबर्स के लिए हमें क्या करना होता है, जैसे एक एग्जांपल लिया मैंने 52 का होल स्क्वायर करना है। तो जो आपको 5 दिखाई दे रहा है उसका स्क्वायर करो, 5 का स्क्वायर 25। अब किसी बच्चे को अगर मान लो बाई चांस ये ना पता हो कि 5 का स्क्वायर कैसे निकालेंगे, इट मीन्स जिस भी नंबर का स्क्वायर निकालना है उसको 2 टाइम्स मल्टीप्लाई करना है। तो 5 का स्क्वायर 25। अब इसमें जो भी उसके साथ में जो नंबर रखा है उसको ऐड करो, 25 + 2 27। अब हमें ये पता है कि जो 2 है, 2 का स्क्वायर क्या होता है 4। तो हम इसके साथ में रखेंगे 0 4। 2 डिजिट में आंसर करेंगे, जो लास्ट वाली डिजिट है उसका आंसर 2 डिजिट में रखेंगे। अगर सिंगल डिजिट में आंसर आता है तो उससे पहले 0 पुट करो, तो ये 52 का स्क्वायर हो जाएगा। ऐसे ही आप 53 का स्क्वायर निकाल सकते हो। कोई भी नंबर जो कि 5 से शुरू हो, 2 डिजिट में है, 3 डिजिट में है, 3 डिजिट वाले का थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। जैसे कि 5 है, 5 का स्क्वायर 25, इसमें 3 ऐड किया तो क्या बन गया 28। और 3 का स्क्वायर क्या होता है 9, 9 सिंगल डिजिट है, तो हम इसको क्या करेंगे 0 9। तो ये हो गया हमारा आंसर। आई होप आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। तो इससे आप कोई भी 5 से शुरू होने वाले नंबर्स का स्क्वायर फाइंड आउट कर सकते हो।